से मंडला ज़िला में बारिश का दौर जारी है और जिस कारण मंडला ज़िले में नर्मदा नदी और उसकी सहायक नदियों पर उफान पर भी हैं। कल डिंडोरी ज़िले में भी काफ़ी बारिश हुई थी, जिस कारण वहाँ का नर्मदा का जल यहाँ पर मंडला आता है और उससे भी यहाँ का जल स्तर बढ़ा हुआ है। यहाँ स्थानीय लोकल जो नर्मदा नदी का पुल है, छोटा रुपटा पुल, वो भी इस समय 1 फुट से 1.5 फुट अपना ऊपर जा रहा है, जो कि वार्निंग लेवल के पास में है। और सभी जगह व्यवस्थाएं सभी ठीक हैं, किसी प्रकार की कहीं से कोई घटनाएं हमें सूचना नहीं मिली है। बस बारिश का दौर लगा हुआ। रात में बारिश मवई क्षेत्र में और बिछे क्षेत्र में ज़्यादा होने के कारण भी नदी में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।